21 जनवरी 2022 का दिन था। साउथ अफ्रीका में एक 22 साल का लड़का एक हवाई जहाज के पास जाता है जो साउथ अफ्रीका से यूरोप जाने वाली थी, लेकिन इस लड़के के पास जहाज का टिकट नहीं होता, इसलिए वो एरोप्लेन के टायर के बीच में जाके छिप जाता है। थोड़ी देर में ये जहाज टेकअप कर जाती है और ये लड़का टायर के बीच में ही लटका रहता है। थोड़ी देर में हवाई जहाज काफी ऊंचाई पे पहुंच जाती है और जहाज का टायर अंदर चला जाता है और ये लड़का अंदर किसी मशीन में जाके छिप जाता है, लेकिन ऊंचाई होने के कारण ऑक्सीजन का लेवल काफी कम हो जाता है। फिर भी ये लड़का हिम्मत नहीं हारता और 11 घंटे तक अंदर ही बैठा रहता है। जब जहाज लंदन में लैंड होती है तब जाके वो लड़का बाहर निकलता है और उसकी हालत काफी ज्यादा गंभीर हो चुकी थी, इसलिए उसे सबसे पहले हॉस्पिटल में भर्ती कराया जाता है और उसके बाद